होशंगाबाद बनखेड़ी के NH 22 रोड थाना बनखेड़ी कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ता ने किसानों की मांगों को लेकर थाने के सामने चक्का जाम कर 3 घंटे तक किया प्रदर्शन। तहसीलदार महोदया के आने के बाद महोदया ने आश्वासन देकर किया लोगों को शांत। देखिए रिपोर्टर राजाराम पटेल के साथ कैमरामैन ब्रजेश पटेल की रिपोर्ट। बंद करो, बंद करो। चोर जुल्म की टक्कर पे संघर्ष हमारा नारा है। चोर जुल्म की टक्कर पे ये है स्थिति प्रशासन की। मालूम था कि चक्का जाम होगा, अधिकारी नहीं है जवाब दे, इसलिए जरूरी है कि चक्का जाम करो, कुछ नहीं होता। 12-15 केस है, 3 सब जमानती है और हो भी जाए तो क्या होना है। अरे नहीं चीजें सुनिए तो मुंह को पेमेंट रोको, बाद में वो घुसना रही है। भैया जी वो हमने सुनी तो तुम्हारी कचूगा तो हमरो दे दो। अठ्यारे क्या खतोरा लान दो पर यार के पैसा मोटा चार्ज में चक्का नहीं बैठता। यूरिया आजाद है, ट्रकों से लग आज हम मौजूद हैं बनखेड़ी के NH 22 पर, जहां पर यहां कांग्रेस के सभी कार्यकर्ताओं ने चक्का जाम कर दिया था। 2-2.5 घंटे से यहां पर पूरा रोड बंद था। अब जाके तहसीलदार महोदय के आश्वासन के बाद ये रोड खुला है। यहाँ पर कांग्रेस के कुछ वरिष्ठ कार्यकर्ता मौजूद हैं। जानते हैं उनसे कि किस विषय पर और क्या रूपरेखा है इस चक्का जाम की और किस उद्देश्य को ये लेकर ये प्रदर्शन हुआ है। इसके बारे में हमारे यहाँ मौजूद हैं कांग्रेस के कुछ कार्यकर्ता, वो बताएंगे। कांग्रेस के हमारे कांग्रेस के और होशंगाबाद पूर्व विधायक अध्यक्ष माननीय श्री पुष्पराज जी पटेल यहाँ पर मौजूद हैं। पूर्व विधायक और यहाँ पर मौजूद हैं हमारे यहाँ के पूर्व विधायक माननीय राय साहब जी। ये बताएंगे कि ये चक्का जाम की रूपरेखा और वजह क्या है। किसानों की मूलभूत 5 सूत्री मांगों को लेकर जिले के सभी इलाकों के हमारे सम्मानीय अध्यक्षों ने 22 तारीख को एक साथ ज्ञापन दिया था माननीय राज्यपाल के नाम। और उस ज्ञापन में जिले की मूलभूत जो 5 मांगे थी, उसमें पहली ये थी कि 2 महीने से अधिक मूंग का पेमेंट रुका पड़ा है, 2 महीने से अधिक हो गया है, किसानों को मूंग बेचे हुए पेमेंट नहीं आ रहा है, वो तत्काल दिया जाए। दूसरी मांग ये थी कि होशंगाबाद जिले के सारे बड़े तालाब, छोटे तालाब, नदियां सूखी पड़ी हैं, वाटर लेवल काफ़ी नीचे चला गया है, तो होशंगाबाद जिले को सूखाग्रस्त घोषित किया जाए। तीसरी मांग हमारी ये है कि जब तक मूंग का पेमेंट ही आप नहीं दे रहे हो तो फिर ऋण वसूली कैसी, सारे जिले के किसानों से ऋण वसूली सभी प्रकार की रोकी जाए और सूखे के हालात को देखते हुए इस वर्ष का कर्जा माफ़ किया जाए। चौथी हमारी मांग ये है कि आगामी फसल जो केवल और केवल विद्युत पर निर्भर रहेगी, तो सारी की सारी विद्युत सब स्टेशन जो जिले भर में है, जो तहसील आपके बनखेड़ी में है, इनको अपग्रेड किया जाए, इनकी क्षमता बढ़ाई जाए। और 5वीं मांग हमारी ये थी कि मूंग और उड़द की फसल को नई कृषि बीमा नीति में आपने जिला स्तर पर रखा है, तो इसको पटवारी हल के स्तर पर किया जाए, ताकि अगर नुकसानी की जब स्थिति बने, फसल नुकसानी हो, तो किसान को बीमा का लाभ मिल सके। सर, ये अभी जो तहसीलदार महोदय ने जो बोला है उससे आप संतुष्ट हैं? तहसीलदार मैडम अभी नई आई हैं, उनकी कार्यप्रणाली हम जानते हैं। हम प्रशासन के सभी अधिकारियों से, माननीय तहसीलदार से और यहाँ के कलेक्टर से
ये अपेक्षा रखते हैं कि किसानों की वस्तु स्थिति को देखते हुए अपनी रिपोर्ट में ये जरूर लिखें कि होशंगाबाद जिले के हालात बहुत खराब हैं। यहाँ के चुने हुए जनप्रतिनिधि, चाहे सांसद हों चाहे विधायक हों, इवन विधानसभा अध्यक्ष से भी हमें यहाँ कोई उम्मीद नहीं है कि वो किसानों के हक में पिछले 15-14 सालों से नहीं बोले हैं तो आगे क्या बोलेंगे। प्रतिनिधियों से अगर हमें उम्मीद होती तो हम इस तरीके के चक्का जाम धरना प्रदर्शन नहीं करते। तो ये किसानों की लड़ाई को लेकर कांग्रेस के कार्यकर्ता सड़क पर आए हैं। तो किसानों की इस लड़ाई का देखते हैं प्रशासन पर क्या असर पड़ता है और क्या निराकरण निकालते हैं। कैमरामैन ब्रजेश पटेल के साथ बनखेड़ी से राजा राम पटेल, होशंगाबाद।